अरे दादा रे दादा, इस पागल लड़के को कोई तो रोको, नहीं तो पक्का सौरभ जोशी इस लड़के के कारनामे से पागल होकर कल को मर मरा जाए, क्योंकि इस लड़के ने सौरभ जोशी को पागल करने में हद पार कर डाली, जिसके बाद हमारे सौरभ जोशी सदमे में डूबे पड़े हुए। दरअसल दोस्तों, ये लड़का सौरभ जोशी के साथ दिवाली मनाने के लिए सौरभ जोशी के घर पे गया था, लेकिन सौरभ जोशी तो गुस्से से इस लड़के को अपने घर से धक्के मारकर भगा देते हैं और अपने सारे परिवार को लेकर अपनी थार से दिवाली के लिए पटाखे खरीदने के लिए चले जाते हैं, जिसे देखकर ये लड़का गुस्से से आग बबूला हो जाता है और ये लड़का बिना कुछ सोचे समझे ही सौरभ जोशी से बदला लेने को ठान लेता है और ये तुरंत ही सौरभ जोशी के घर के दीवार पे छलांग लगाकर उनके घर में घुस जाता है और जल्दी से सौरभ जोशी के रूम में चला जाता है। लेकिन तभी अचानक से इस लड़के को सौरभ जोशी के घर में छुपाए हुए 100 साल पुराना तिजोरी दिख जाता है, तो ये लड़का तुरंत ही उस तिजोरी को तोड़ने में लग जाता है। अब ये बस खुलने ही वाला है, पर आगे जब सौरभ जोशी ने इन सब कारनामों को देखा तो सौरभ जोशी फूट फूट कर रोकर इस लड़के से माफी मांगने लगे। पर उसे देखने से पहले एक तरफ लगा है मेला और दूसरी तरफ है शराब की दुकान, तो आप इन दोनों में से कहां जाना पसंद करोगे? सिर्फ मेले में जाने वाले लोग ही इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। लास्ट में लड़के को सौरभ जोशी के करोड़ों अरबों के हीरे जेवरात मिल जाते हैं।